जय हिंद सभी को। आज हम लोग एक न्यू टॉपिक अंडर द सेम ग्रुप जिसमें हम लोगों ने डेंड्रोसिरॉस पढ़ा, एंथोसिरोटॉप्सिडा क्लास विद अ न्यू फैमिली विद जीनस नोटोथाइलस। So the systematic position of Notothylus under division Bryophyta, class Enthoceratopsida, order Enthocerotales. Now this family is separate than other two families, Enthocerotae and Dendrocerotaceae. This is Notothylaceae, consists of genus Notothylus. In India, we have generally four species distributed: Notothylus indica, Notothylus leveri, Notothylus chaudhuri, and Notothylus javanicus. Few species I have shown over here. You can see this is Notothylus orbicularis. It grows in a round pattern, showing orbicule or some pore between the thallus. So this species specifically grows in a round shape, just like rickshaw grows in a rosette shape. So similarly, the pattern of this species appears to be, but we can differentiate with the help of these specific sporophytes, which are slightly raised, and definitely they are horn like but they are smaller than that of the other genus and specifically bullet shaped. So the differentiation between Notothylus and other genus of this class we can differentiate. This is Notothylus javanicus. You can also see that these are small sporophytes. Please request other members to mute yourself. This is the third species, Notothylus leveri. Here thoda colored sporophyte is present, means having some anthocyanin pigment, appears to be violet or dark in color. Now distribution and habitat. Notothylus is widely distributed in tropics and temperate zones. Yani tropics se temperate tak subtropical regions mein bhi present hote hain. Notothylus is common genus in India, growing on shady moist soil or rocks in tropical and subtropical regions of India. Three Indian species were reported previously, as I told you, indica, leveri and chaudhuri. To these, Udar and Singh have added two more species, Notothylus anaporeta and Notothylus pandii. So these are also reported, but in some localized area. Because of its peculiarity, Midler in 1940 and Proskauer 1951 and Ramos in 1954 are the opinion that this genus should be taken out of the Enthocerotaceae. Yani is family se isko alag kar diya jaye aur ek new family Notothylaceae banai jaye jisme isko place kiya jaye. Notothylus indica occurs in plains as well as up to the altitude of 7,000 feet in the western Himalayas. Similarly, species Notothylus leveri commonly occurs in eastern and western Himalayas up to 8,000 feet altitude. Udar and Chandra reported this new species from South India. Already told you, Notothylus pandii from South India. Now about the vegetative structure or external features of the Notothylus. It is the smallest hornwood, grows only few centimeters. Thallus is yellow green, forming an orbicular or suborbicular rosettes, which has got a characteristic pleated appearance. Agar hum isko study kare to aisa lagta hai jaise pleat like structure hai, जैसे स्कर्ट्स पहनती हैं गर्ल्स या फ्रॉक्स पहनती हैं, तो उस तरह के प्लीट्स फॉर्म हो जाते हैं इसमें. थैलस इज डिवॉइड ऑफ मिडरिब, इसमें मिडरिब
पिक्यूलियर नहीं होती. डॉर्सी वेंट्रल सर्फेस इज प्रेजेंट, डॉर्सल सर्फेस एंड द वेंट्रल सर्फेस. ऑन वेंट्रल सर्फेस यूनी सेलुलर स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड्स आर प्रेजेंट. अब हम लोगों ने इनिशियली हिपैटिक ऑप्सिडा में पढ़ा था कि राइजॉइड्स दो तरह के होते हैं, स्मूथ वॉल्ड एंड ट्यूबरकुलेटेड. लेकिन इसमें जैसे मैंने आपको डेंड्रोसिरोस में भी बताया था, ओनली सिंगल टाइप यूनी सेलुलर स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड्स आर प्रेजेंट. It is also unusual among hornworms as it is its sporophytes bullet shaped. You can see here. ये bullet shape जो इसकी peculiarity है, यानी छोटे होते हैं size में as compared to other genus and showing upper region as the bullet apex of the bullet. Now come to the internal structure. If we study the internal structure of whole anthocerotales, they are not divided internally into two zones as in hepatic oxida. Rickshey and Markensha आपने पढ़ा, उसमें दो zones होती हैं, एक upper zone एक lower zone. Upper zone को photosynthetic zone और नीचे की lower zone को हम storage zone कहते हैं. लेकिन इसमें compact parenchyma cells होती हैं और zones divided नहीं होती. लेकिन इसमें upper and lower epidermis clearly present होती है. So TS of the thallus shows epidermal layers with compact chloroplast bearing cells. Cortical zone with 6 to 8 cells deep, yani 6 to 8 layered hoti hai from upper epidermis to the lower epidermis in the middle and thinning out to 1 to 3 cells in edges. Aur agar kinare ki taraf chalte jaye to ye narrow hoti chali jati hai aur 1 to 3 cell thick hoti hai. Inside the cortical layer there are some mucilage cavities are present. Similarly as in case of dendrocereus and anthocereus, cavities are present, mucilage cavities in which blue green alga is present like nostoc and anabina. Generally nostoc inhabit the anthocerotales. Nostoc javanicus jo species hai isme cavities nahi pai jati. Cavities open by a slime pore on the ventral epidermis. Lower epidermis पे ये एक पोर से ओपन होती है जिसको स्लाइम पोर कहते हैं और वहां से म्यूसिलेज सिक्रीट भी होता रहता है और वो नम बनाए रखता है पूरी थैलस को लोअर सर्फेस पे भी. एट प्लेसेस वेंट्रल सर्फेस बियर्स द राइजॉइड्स विच आर यूनिसेलुलर एंड स्मूथ वॉल्ड, ऑलरेडी टोल्ड यू. इफ वी गो थ्रू द सेक्शन ऑफ द थैलस, this already told you VTS vertical transverse section, we can observe the features which I have told you just now ki ye beech mein se to 6 to 8 cells deep hota hai aur narrow hota chala jata hai edges pe jahan par 1 to 3 cell thick hota hai. Upper epidermis is complete without pores but lower epidermis have some pores. Ye jo pores hai ye cavity ke pores hote hain, जो म्यूसिलेज कैविटी है वो ओपन होती है, यानी लोअर साइड में ज्यादा कैविटी पाई जाती है. ये केवल सिंगल कैविटी शो की गई है यहाँ डायग्राम में. सो नॉस्टॉक कॉलोनी इनहेबिट देम एज सिम्बायोटिक एसोसिएशन. द सेल्स ऑफ द होल थैलस कंसिस्ट ऑफ क्लोरोप्लास्ट इंक्लूडिंग अपर एपिडर्मिस बट लोअर एपिडर्मिस डू नॉट कंटेन क्लोरोप्लास्टिक पिगमेंट्स. दिस इज लोअर एपिडर्मिस. राइजॉइड्स आर द एक्सटेंशन ऑफ लोअर एपिडर्मल सेल्स. Now come to the reproductive part. As we all know, reproduction in generally bryophyta takes place by two methods: vegetative reproduction and sexual reproduction. The vegetative reproduction in Notothylus takes place by three methods. First is death and decay of thallus. डेथ एंड डीके मीन्स डेथ होती जाती है और ग्रेजुअली डीके होता चला जाता है थैलस और अपर और एपिकल पोर्शन ग्रोइंग रीजन्स इसमें नए थैलस का फॉर्मेशन करती रहती हैं. तो ग्रोइंग एपेक्स पे मेरिस्टमेटिक सेल होती है जो कि सिंगल सेल होती है. पूरे ब्रायोफाइटा में वन मेरिस्टमेटिक सेल होती है ग्रोइंग एपेक्स पे या एपिकल रीजन पे और वो कट्स डिवाइड करके दोनों साइड में, यानी क्योंकि वो ट्राइंगुलर शेप होती है तो वन साइड और वन साइड, पहले राइट साइड फिर लेफ्ट साइड, इस तरह कट डिवाइड करके ग्रोथ करती रहती है थैलस का. तो ये जनरल फीचर है ब्रायोफिटिक प्लांट्स में. डेथ एंड डीके ऑफ थैलस से जनरली रिप्रोड्यूस करती है ब्रायोफिटिक प्लांट्स. सेकेंड है बल्ब फॉर्मेशन, क्योंकि हम लोग ये एक चैप्टर सेपरेटली डील कर चुके हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का, तो यू नो अबाउट द डायग्राम्स बट यू कैन गो थ्रू द लिटरेचर एंड यू कैन फाइंड डायग्राम सेपरेटली
for common methods of vegetative reproduction. Bulbs formation takes place from the growing apices. जहां पर मेरिस्टमेटिक सेल है वहां पर ये बल्ब्स पेरिनेटिंग बॉडी की तरह से वर्क करते हैं. पेरिनेशन का मतलब होता है जबकि अनफेवरेबल कंडीशंस हो तो थैलस जीवित रहे. तो जब अनफेवरेबल कंडीशन में थैलस की जीवित रहने की कोई क्षमता होती है उसको कहते हैं पेरिनेशन, और वो बॉडीज जो बनती है वो पेरिनेटिंग बॉडीज कहलाती है. तो ये यहाँ पर बल्ब्स का फॉर्मेशन होना, बल्ब्स जो हैं वो ग्रोइंग एपिसेस पे फॉर्म होते हैं. बल्ब का मतलब हम समझते ही हैं. अगर हम बात करें कि छोटे छोटे लिली के बल्ब होते हैं लेकिन वो तो अंडरग्राउंड होते हैं, तो दे आर डिफरेंट पार्ट्स, दे आर मेड अप ऑफ फ्लैशी लीव्स. यहाँ पर ये एक्सटेंशन ऑफ द एपेक्स होते हैं और वो छोटे छोटे बल्ब जैसे ही स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाते हैं, और जिस समय ऑफ सीजन होता है ये सॉइल में पड़े रहते हैं, और ऑनसेट ऑफ द न्यू सीजन और फेवरेबल कंडीशंस आने पर ये ग्रो करके न्यू थैलस का फॉर्मेशन करते हैं. इसी तरह से ट्यूबर फॉर्मेशन है. ट्यूबर ब्रायोफिटिक प्लांट्स पे दो जगह पर बन सकते हैं, ग्रोइंग एपिसेस पे भी बन सकते हैं और राइजॉइड्स पे भी बन सकते हैं. तो जनरली हिपैटिक ऑप्सिडा में और एंथोसिरोटॉप्सिडा में ये राइजॉइड्स पे बनते हैं, राइजॉइड्स की एजेस पे, बिल्कुल एंड ऑफ द राइजॉइड्स पर. वहां पर राइजॉइड्स सेल्स कट ऑफ करती हैं छोटी छोटी, और वो सेल्स जो है वो पेरिनेटिक बॉडी की तरह से ट्यूबो फॉर्म करते हैं. ये भी अनफेवरेबल कंडीशन में सॉइल में रेजिस्ट करते हैं, और जब फेवरेबल कंडीशन आती है तो ग्रो करके ये न्यू थैलाई का फॉर्मेशन करते हैं. नाउ कम टू द सेकेंड रिप्रोडक्शन विच इज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. ऑलमोस्ट ब्रायोफिटिक प्लांट्स हैव सिमिलर टाइप ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन which is oogamous, specifically oogamous type. Oogamous type of reproduction means when ovum is formed, which is non-motile in structure, and other part means the male gamete is always motile. So two types of male and female gametes are there. Male gamete is always motile, having flagella, which moves towards the archegonium, and egg cell is non-motile, always present or develops inside the venter of the archegonium. So non-motile ovum, ovum means oospore or ovum oospore forming cell. So egg cell or ovum jo hai wo non-motile hota hai aur ek hi jagah par rehta hai. To ek non-motile structure female gamete aur male gamete motile hota hai. Is type ki reproduction mein kyunki ओवम का फॉर्मेशन है तो ओगैमस, ओवम इज नॉन मोटाइल एंड स्टेबल, तब हम इसको ओगैमस कहते हैं. और अगर दोनों मोटाइल होते हैं और एक जैसे होते हैं तो हम आइसोगैमस कहते हैं. दोनों मोटाइल हैं बट डिफरेंट इन साइजेस हैं मेल एंड फीमेल, तब हम कहते हैं एनाइसोगैमस. तो इस तरह से रिप्रोडक्शन एल्गी में हम लोग भी पढ़ते हैं और यहाँ पे भी, यहाँ ओगैमस टाइप है. अब थैलस में भी मोनोशियस और डायोशियस, इतनी स्पीशीज में कुछ थैलाई मोनोशियस होती हैं और कुछ डायोशियस होते हैं. मोनोशियस मींस व्हेन बोथ मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स आर प्रेजेंट ऑन द सेम थैलाई, और डायोशियस मींस व्हेन प्रेजेंट ऑन द सेपरेट थैलस, मींस मेल थैलस इज डिफरेंट देन दैट ऑफ द फीमेल थैलस. इंडियन स्पीशीज आर जनरली मोनोशियस एंड प्रोटेंड्रस. प्रोटेंड्रस का मतलब होता है कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स प्रायर टू द फीमेल डेवलप हो जाते हैं और मैच्योर हो जाते हैं. तो एंथेरिडियम मैच्योर्स प्रायर टू द ओगोनियम, और ओगोनियम कह सकते हैं या उसको हम आर्किगोनियम कह सकते हैं. इसी तरह से मेल गैमेट्स प्रायर टू द फीमेल गैमेट फॉर्म हो जाते हैं. तो मैच्योरिटी एंड फॉर्मेशन पहले होना एंड्रस पार्ट या एंड्रोशियम का या एंथेरिडियम का. तो यहाँ पर ये प्रोटेंड्रस होते हैं जब ये मोनोशियस हो. रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स आर एम्बेडेड विद इन द डॉर्सल पोर्शन ऑफ द थैलस अलोंग द मीडियन रीजन. हालांकि मिडरिप तो पाई नहीं जाती लेकिन वो मिडिल रीजन पर मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं. मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जनरली थैलाई में मिडिल रीजन में होते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एपिकल रीजन में होते हैं जब ये मोनोशियस हो. एंथ्रीडिया आर डेवलप्ड इन ग्रुप्स ऑफ 2 to 3 विद इन द कैविटी. कैविटी में 2 से 3 एंथ्रीडिया एक साथ डेवलप होते हैं. मीन्स एंथ्रीडियल कैविटी इज प्रेजेंट इन विच मल्टीपल एंथ्रीडिया. एंथ्रीडियम में भी डेवलप्ड मैच्योर एंथ्रीडियम बियर्स अ शॉर्ट मल्टी सेलुलर स्टॉक and a jacket layer.
Jacket layer is generally single cell thick. Mature archegonium has an egg, venter canal cell, and 4 to 6 neck canal cells. They are solitary and without air chambers. Single hoti hai archegonium or without air chambers hoti hai. You can see the figures. This is the external appearance of the thallus. This is notothallus labyrinth. At the edges, you can see sporophytes. It means female part develops towards the apical end or the upper portion or outer portion of the thalli. In the middle portion, male reproductive organs or antheridium are developed. Archegonium is always single at one place. It is completely embedded inside the vegetative gametophyte. Only upper cell or the lid cells appear from the top as a slight bulge. थोड़ा सा उभार के रूप में दिखाई देती है. अगर हम टच करें तो कहीं कहीं पे उभार दिखाई देंगे, तो वो bulging of the apical cells or cover cells of the or lid cells of the archegonium. Archegonium have one venter canal cell, one egg cell, and 4 to 6, 1, 2, 3, 4, 5, you can say 4 to 6 neck canal cells. This is the portion where antheridium are present. This is called as antheridial chamber. Two antheridial chamber are present nearby, and 2 to 3 antheridium develop inside. These cells which are present inside the single layer jacket are called endrocytes, which divide to form antherozoids or male gametes. The small stalk is present, which may be multicellular. 7 to 8 or 10 cells are present in the stalk. So this is the male reproductive part of the notothallus. Now come to the fertilization. As we know that after male and female gamete fuses, oospore is developed. Oospore, or we may call it as zygote. Oospore forms after fertilization, and sporophytic generation starts from the zygote or oospore. You can see here, this is the dehiscent antheridium. Dehiscence means ye upper apical end se antheridium phat jati hai, aur isme se liberation of androcytes mass or antherozoid mass takes place. Each antherozoid or male gamete is biflagellate. It moves towards the apical portion of the archegonium, means towards the lid cells. But how it moves? It moves with the help of water droplet. During rainy season, fertilization takes place. It means bryophytic plants always require water for fertilization. Now, what happens? The neck canal cells, they degenerate. When they degenerate, they oozes mucilage, and lid cells open, mucilage comes out as a mound. This is mucilage mound. It is released by the disintegration of neck canal cells. Now, this attracts the antherozoids to attach and enter inside the archegonial neck. Now, this male nuclei, single male gamete reaches towards the egg and fertilization takes place. This male nucleus fuses with the egg nucleus to form the oospore or zygote. So how fertilization takes place? Generally, this is the common feature in all the bryophytic plants. अगर आप एक तैयार कर लें तो आप सारे ड्रायोफिटिक प्लांट्स में कहीं भी आएगा रिप्रोडक्शन, उसको डायग्राम को एज सच बना सकते हैं. लेकिन ये ध्यान रखते हुए कि उसमें आर्किगोनियम में नेक कैनाल सेल्स का वेरिएशन होता है ना, नंबर ऑफ नेक कैनाल सेल्स एंड नेक सेल्स वेरी अकॉर्डिंग टू द जीनस. बस ये ध्यान आपको रखना है, तो उतना ही काउंट करके उसको बनाएंगे. नाउ कम टू द स्पोरोफाइट. फ्रॉम द डेवलपिंग ओओस्पोर, the sporophyte is formed. Sporophyte differs in different species. In Notothallus indica, the endothecium forms the columella and amphithecium forms the archisporium on the inside and the jacket on the outside.
मैं अभी आगे फिगर बताऊंगी, ये फिगर मैंने ऑनलाइन लिए हैं इसीलिए मैंने फिगर का नंबर सेम रखा है यहाँ पर 448A. इन सम स्पीशीज द आर्किस्पोरियम, यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, इज डेवलप्ड पार्टली फ्रॉम द एम्फीथीसियम एंड पार्टली फ्रॉम द आउटर एंडोथीसियम. इन नोटोथाइलस लेवेरी एंड नोटोथाइलस चौधराई देर इज नो कॉलियोमेला. The entire endothecium forming archisporium, while the emphytheseum forms the jacket. तो जहां पर कॉलियोमेला फॉर्म होता है वहां पर एंडोथीसियम सपोर्ट करती है, और जहां कॉलियोमेला नहीं है वहां पर कंप्लीटली एंडोथीसियम आर्किस्पोरियम बनाती है और एम्फीथीसियम जैकेट लेयर बनाती है. स्पोरोफाइट्स आर स्लाइटली प्रोजेक्टिंग आउट फ्रॉम द मार्जिन्स ऑफ द थैलस एंड लाई फ्लैट, हॉरिजॉन्टली लाई करती है, फ्लैट कहते हैं जिसको ऑन द थैलस. इट हैज फूट and capsule which contains multi-layer jacket spores, pseudo-elaters in alternative rows. Only some species have an ill-developed central columella. है ना, सब स्पीशीज में होता नहीं, यहाँ पे प्रेजेंट है इंडिका में और लेवरी में चौधराई में एब्सेंट होता है. मेरिस्टमेटिक टिश्यू इज प्रेजेंट एट द बेस ऑफ द कैप्सूल, तो कैप्सूल के बेस पे जो मेरिस्टमेटिक टिश्यू है वो एवर ग्रोइंग कैप्सूल शो करता है. तो जनरली जो कैप्सूल का साइज है ये जीनस में भी वेरी करता है और एक ही जीनस की स्पीशीज में भी वेरी कर सकता है. तो यहाँ पर कॉलोमिलेट और नॉन कॉलोमिलेट कैप्सूल शो किया गया है, यहाँ कॉलोमेला प्रेजेंट है और यहाँ कॉलोमेला एब्सेंट है. और जनरली जब कंप्लीटली डेवलप हो जाता है तो ये जो एपिकल पोर्शन आप देख रहे हैं वो कैलिप्ट्रा की फॉर्मेशन में है, और स्पोर डिस्पर्सल के समय ये ड्राई होकर के शेड ऑफ कर जाता है. और ये किसका पार्ट होता है, ये जो अपर पोर्शन में बनता है कैलिप्ट्रा, दिस इज द पार्ट ऑफ रिमेनिंग ड्राइड आर्किगोनियम, राइट, आर्किगोनियल नेक पोर्शन है. और इसमें आप देख रहे हैं लेयर्स प्रेजेंट हैं, तो मेरिस्टमेटिक टिश्यू से लेकर के और डेवलपमेंट ऑफ स्पोर्स एंड इलेटर्स तक डिफरेंट लेयर्स में दिखाई देता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे डेंड्रोसेरॉस में या एंथोसेरॉस में होता है. सीटा ऑलमोस्ट एबसेंट होता है और फूट शॉर्ट बल्ब लाइक होता है. और ये स्पीशीज जो ए शो किया गया है इंडिका है और सी लेवरी है ना, बी बी लेवरी है विदाउट कॉलेमेला. द फूट इज मच स्मॉलर देन द एंथोसेरॉस, ऑल्दो द हॉस्टोरियल आउटग्रोथ आर वेल डेवलप्ड. हॉस्टोरियल आउटग्रोथ का मतलब होता है कि फूट से कुछ ऐसे सेल्स का फॉर्मेशन हो जाता है, इलोंगेटेड सेल्स का, जो कि गैमेटोफिटिक टिश्यू से एब्जॉर्प्शन का काम करती हैं, उसको हॉस्टोरियल आउटग्रोथ कहते हैं. वैसे ये ट्रू हॉस्टोरिया नहीं होते. द इंटरमीडिएट मेरिस्टमेटिक जोन ऑल्सो इज मच लेस एज कंपेयर टू द अदर जीनस. द मेरिस्टमेटिक डेवलपमेंट बींग नेग्लेजिबल सो दैट कैप्सूल ग्रोस डज नॉट ग्रो मच. इसमें मेरिस्टमेटिक जोन इल डेवलप्ड होती है, कम होती है, लेकिन वो ग्रोथ ऑफ दी स्पोर एंड स्पोरोजिनस टिश्यू सब्सिक्वेंटली स्पोर मदर सेल्स एंड एलेटर मदर सेल्स को फॉर्म करने के लिए सफिशियंट होती है. लेकिन साइज ऑफ दी कैप्सूल डज नॉट इलोंगेट मच एज इन केस ऑफ एंथोसेरॉस. तो उसमें ज्यादा लंबा हो जाता है, डेंड्रोसेरॉस में भी लंबा होता है, बट इन केस ऑफ नोटोथाइलस इट इज स्मॉल. तभी हमने कहा ये बुलेट शेप हो जाता है, क्यों, क्योंकि बहुत ज्यादा लंबा ग्रो नहीं करता ड्यू टू लेस मेरिस्टमेटिक जोन. देन स्यूडोइलेटर्स आर यूनिसेलुलर और इरेगुलर फॉर्म, है ना. स्यूडोइलेटर्स कहते हैं हम एंथोसेरोटेल्स में, पूरे इलेटर्स नहीं, ट्रू इलेटर्स नहीं होते, ये स्यूडोइलेटर्स होते हैं. मैंने आपको बताया था डेंड्रोसेरॉस के टर्न पे, क्योंकि इसमें लिग्निफिकेशन नहीं होता, ट्रू लिग्निफिकेशन नहीं होता, डिपोजिशन नहीं होता, इसीलिए ये स्यूडो. काम तो इलेटर्स का ही करते हैं, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, हेल्प इन डिस्पर्सल ऑफ स्पोर्स, बट दे आर स्यूडोइलेटर्स. दे आर यूनिसेलुलर एंड इरेगुलर फॉर्म एंड हैव थिकनिंग ऑन द वॉल्स. अब इसमें इंटरनल थिकनिंग नहीं होती स्पाइरल, लेकिन वॉल्स इसकी लेटर्स की थोड़ी सी थिकेंड हो जाती हैं, जो कि वाटर एब्जॉर्प्शन में सपोर्ट करती हैं. डेहिसेंस इज नॉट एज प्रोमिनेंट एज इन एंथोसेरॉस. जैसे एंथोसेरॉस में प्रोमिनेंट डेहिसेंस होता है, एकदम तेजी से इलेटर्स जो है सपोर्ट करती हैं स्पोर डिस्पर्सल में, और ऊपर से एपिकल पोर्शन से ब्रेकेज होती है, ओपन होता है, एंड इसमें ऐसा नहीं होता. इसमें स्यूचर और वॉल फॉर्मेशन होता है. द
Notothylus indica and Notothylus severi, there is along one suture like follicle, यानी एक follicle जैसा suture बनता है, खांच बनती है और वहां से धीरे धीरे spores disperse होते हैं. Spores are often liberated by the decay of the capsule wall, और generally capsule wall धीरे धीरे dry होके decay हो जाती है, तब ये spore dispersal में support करता है. Sporophyte grows out horizontally from the fertile lobes, usually in pairs. Its length about 3 millimeters, ज्यादा बड़ा नहीं होता, 3 millimeter तो बहुत ही छोटा पोर्शन है, आप देख सकते हैं अपने स्केल के अकॉर्डिंग, एंड 0.5 millimeter in diameter. It's totally dependent upon the gametophyte. The first division either transverse or vertical in zygote after fertilization. In an indica and an elevary, the sporogonium is completely enclosed with involucre. है ना, इन्वोल्यूकर क्या है, जो बचा हुआ पोर्शन है आर्किगोनियम का उससे कवर्ड रहता है. इन जवेनिकस एंड ब्रुटेलाई इट स्लाइटली प्रोजेक्टेड बियॉन्ड इट. नाउ सपोर्टर कॉलुमेला वेरीज फ्रॉम स्पीशीज टू स्पीशीज. आई टोल्ड यू अर्लियर द स्यूडो इलेटर्स आर सिंपल, इक्वल इन साइज एंड लॉन्गर देन दैट ऑफ द स्पोर्स. ये कंपेयर कर सकते हैं आप दोनों स्पीशीज को, इंडिका को और लेवरी को. देखिए कॉलुमेलेट यानी कॉलुमेला इज प्रेजेंट, यहाँ अलग अलग दे दिया है. तो एक ये शॉर्ट नोट की फॉर्म में इस तरह से तैयार करें कि कॉलुमेला बनता कैसे है. पहला पोर्शन जो मैंने आपको बताया, फिर कॉलुमेलेट स्पोरोगोनियम उनका एग्जाम्पल, नॉन कॉलुमेलेट का एग्जाम्पल और डायग्राम, ये जरूर शॉर्ट नोट में आप कवर करें. ठीक है, कभी कभी इंटरमीडिएट फॉर्म्स भी पाई जाती है जिनमें कॉलुमेला शॉर्ट होता है या ऑब्लिक होता है ना, दिस कॉलुमेला इज शॉर्ट और ऑब्लिक. So these are Brutellae and Javanicus, which are intermediate species according to Columella. You can see here again comparative. ये कॉलुमेला के साथ स्पीशीज है और ये नॉन कॉलुमेला के साथ. तो नॉन कॉलुमेलेट स्पीशीज यहाँ पर बैंड्स दोनों में पाए जाते हैं, इलेटर्स एंड स्पोर टेट्राड, देन अपर रीजन हैव स्पोर्स एंड इलेटर्स, स्यूडो इलेटर्स. हियर ओनली द इट इज हेल्प्स स्लाइटली इलोंगेटेड कैप्सूल होता है, तो कॉलुमेला हेल्प्स दिस इलोंगेटेड कैप्सूल. नाउ दिस इज स्पोर डिस्पर्सल. स्यूचर मैंने बताया था, एक साइड में स्यूचर फॉर्म होता है, स्यूचर फॉर्म होकर के ये कभी कभी टू वॉल्स शो करता है और नहीं तो कंप्लीट सेपरेशन नहीं होता, और धीरे धीरे ये ड्राई होकर के वॉल ड्राई हो जाती है कैप्सूल की और इलेटर्स स्प्रेड हो जाते हैं. कॉलुमेलेट स्पीशीज में कॉलुमेला मूवमेंट करता है ड्राई होने के बाद, तो स्पोर डिस्पर्सल में इलेटर्स के साथ सपोर्टिव होता है. This is life cycle. ये basically anthoceros की life cycle ली गई है. क्यों? क्योंकि ये capsule show करता है कि ये sporogonium long है. Otherwise बिल्कुल similar features anthoceros जैसे होते हैं. Gametophyte है, male and female reproductive organs, antheridium and archegonium है, biflagellate antheridium moves towards archegonium, zygote formation takes place. First elongated division, then transverse division, then six-celled stage, and a bullet-shaped young sporogonium is formed. Now, sporogonium have elater mother cells and spores mother cells. Spore mother cells forms spores. These spore mother cells divide by meiosis to form the spore tetrad. They separate to form haploid spores. Each haploid spore developed into the young thallus. That may be possible that initially primary protonema develops, and when it gets the favorable season, it develops into the gametophyte. So this is the same. Identification, जब भी हम लोग लिखें, अगर full genus long answer question में आ रहा है तो identification जरूर show करें, जैसे हम practical में करते हैं. जैसे it belongs to class Anthoceratopsida, sporophyte with indefinite growth due to presence of intercalary meristem, gametophytic thallus composed of single chloroplast bearing cells, each chloroplast have conspicuous pyrenoid. Then it belongs to order Anthocerotales, means gametophytic thallus dorsi ventrally flattened, internally not differentiated, जैसे मैंने आपको बताया कि दो जोन में नहीं differentiated होता. Family Notothylaceae. Notothylaceae have peculiar structure, sporophyte are horizontal on the thallus, usually devoid of central columella. Some species have columella, very small, bullet shaped. Then come to Notothylus. Notothylus is yellow green, forming orbicular suborbicular rosette appearance.
तो ये इम्पॉर्टेंट करेक्टर्स के साथ हम लोग आइडेंटिफिकेशन को जरूर शो करें, तब ये कंप्लीट आंसर होता है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन. सम रेफरेंसेस आई हैव टेकन ऑनलाइन एंड द बेस्ट बुक इज बी आर वशिष्ठा बुक इन विच इट हैज बीन गिवन. यू कैन कंसल्ट दैट बुक ऑनलाइन, यू कैन टेक सम एग्जाम्पल्स बिकॉज कंप्लीट जीनस इज नॉट प्रेजेंट ऑनलाइन एनी वे. सो थैंक यू फॉर लिसनिंग मी केयरफुली. I think time we have 4 minutes 49 seconds time, and many members are connected today. We are 44 members connected. Both the colleges are listening carefully or very nicely with the discipline. You have listened the lecture. If you have any query, you may ask to your teacher. और अगर मेरे को सपोर्ट की जरूरत होगी तो मैं करूंगी, और मेरे स्टूडेंट्स मेरे व्हाट्सएप पे लिखेंगे अगर कोई इसमें सपोर्ट चाहिए होगा. राइट, आई एम मार्किंग. थैंक यू सो मच मैम. ओके प्राची, यस यू आर कनेक्टेड, आई हैव सीन, एंड डॉक्टर रेनो इज आल्सो कनेक्टेड. यस मैम, थैंक यू सो मच मैम. ये क्लासेस बहुत हेल्प करेंगी बच्चों को, रियली उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, तो काफी हेल्पफुल हैं ये क्लासेस उनके लिए. डेफिनेटली, और अच्छा है कि जॉइंटली ऑर्गेनाइज हम लोग कर रहे हैं, और आगे भी हम लोग कनेक्टेड रहेंगे. श्योर मैम. ओके थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच. ओके जय हिंद टू ऑल. आई एम क्लोजिंग द मीटिंग.